Good morning, students. Welcome to the English class. The Great Stone Face is an interesting story written by Nathaniel Hawthorne. The story is divided into two parts. The Great Stone Face 1. In this chapter, we have already discussed this chapter in our previous video. In this chapter, we come to know about this chapter represents the story of Ernest's quest and experience to find out someone resembling the Great Stone Face. Twice the rumor was spread in the valley that person who resembles the likeness, who has the likeness with the Great Stone Face, has arrived. But both of the time Ernest was disappointed, as he did not see any likeness in any of them. Now we shall discuss in chapter number 10, the Great Stone Face 2. And in this chapter, we shall find out whether the Ernest was able to find the human likeness with this Great Stone Face or not. Now let us start this chapter without any further delay. Let's start. Many years passed. बहुत सारे साल बीत गए, बहुत time बीत गया. Ernest was now a man of middle age man बन गया था, grow up हो गया था वो भी. He has also grown up. To his neighbors, अपने neighbors के लिए, पड़ोसियों के लिए, what type of a person he was, who never suspected, कभी suspect ही नहीं किया था उन्होंने, that he was anything more than ordinary, simple man or familiar face. उन्होंने कभी यही देखा था कि वो एक ordinary man है, एक familiar man है. इससे ज़्यादा उसको नहीं जानते थे. He was only a humble, लेकिन वो एक humble person था, एक kind person है, hardworking person था. Though thoughtful person, जबकि वो thoughtful person भी था, full of thoughts. But what about the old prophecy? उस old prophecy का क्या हुआ? Was it ever fulfilled? क्या वो कभी पूरी हो पाई? Let us read and find out. ये chapter read करते हैं और find out करते हैं. The years hurried on. जल्दी जल्दी time बीतता गया. Years बीतते गए and brought white hairs upon the head of Ernest. उसके सिर पर सफेद बाल आ गए. Means he became old person and made wrinkles across his forehead. उसके माथे पर थोड़ी सी wrinkles आ गई, झुर्रियाँ आ गई, and furrows on his cheeks. Deep lines आ गई उसके cheeks पर. जब हम young होते हैं, हमारी skin बहुत tight होती है. When we become old, हमारी skin loose हो जाती है, and due to that looseness, wrinkles आ जाते हैं, deep lines आ जाती हैं. Same happened with Ernest. He was an old man. वो बूढ़ा इंसान था, but not in vain had he grown old. Means उसने वेस्ट नहीं किए थे, ये इतना बूढ़ा हुआ था, वेस्ट नहीं किए थे उसने अपने इतने साल. मोर न्यूमरस देन द वाइट हेयर ऑन हिज हेड वर द वाइज थॉट्स इन हिज माइंड. अपने हेड में इतने सारे, जो हेड पर इतने बाल, सफेद बाल नहीं थे, उससे कहीं ज्यादा डीप थॉट्स थे उसके माइंड में. अर्नेस्ट हैड सीज टू बी ऑब्सक्योर. वो नहीं, ही डिड नॉट वॉन्ट टू बी obscure, we can say well known. उसने कभी desire नहीं किया था. He never desired कि उनको, उसको ज़्यादा लोग जाने. ऐसे कोई desire नहीं था. He did not have any desire to be well known. Unsought means he never thought for, कभी सोचा ही नहीं था उसके बारे में. Undesired, कभी उसने wish भी नहीं की थी. He never desired. Had come the fame, और बिना किसी सोच के, बिना किसी desire के, come the fame, उसको प्रसिद्धि मिल गई, which so many seek, जो कितने सारे लोग seek करते हैं, they want in their life. तो he had become famous beyond limits of the valley. ऐसा नहीं है कि valley में ही सब लोग उसको जानते थे, valley से कहीं ज्यादा आगे की जो valley से बाहर भी है, वहां भी लोग उसको जानते थे. कॉलेज के प्रोफेसर्स उसको जानते थे. इवन द एक्टिव मैन, वेल नोन पर्सन्स, जाने माने लोग जो थे, वो भी उनको, उसको जानते थे. सिटीज के थे. केम फार, इतनी दूर से आते थे, टू सी एंड कन्वर्स विद अर्नेस्ट. उससे सी मीन्स टू मीट हिम, उससे मिलने, एंड कन्वर्स विद अर्नेस्ट, कन्वर्स मीन्स टॉक विद अर्नेस्ट, उससे बातें करने आते थे.
एंड ही रिसीव देम विद जेंटल सिंसियरिटी, उसे जेंटल सिंसियरिटी ऑनेस्टी के साथ, काइंडनेस के साथ उनको रिसीव करता था एंड स्पोक फ्रीली टू देम, बिल्कुल फ्री होके उनसे अपनी बातें शेयर करता था, अपने थॉट्स शेयर करता था, वट एवर कम अपर मोस्ट, जो भी उसके माइंड में आता था, एंड ले डीपेस्ट इन हिज हार्ट, उसके दिल की इन द कोर ऑफ हिज हार्ट बट वर द फीलिंग्स ही शेयर्ड देम एंड देयर ओन, उनकी फीलिंग्स भी शेयर करता था। हम किसी अननोन पर्सन से मिले तो हम इतने फ्रीली नहीं बात कर पाते जितने हम फ्रेंड्स से या अपने फैमिली मेम्बर से करते हैं, बट ही टॉक विद देम फ्रीली। वाइल दे टॉक टूगेदर, जब वो एक साथ बातें करते थे, हिज फेस वुड ब्राइटन, उसके चेहरे पर अलग सी चमक आ जाती थी, अनअवेयर, जिसको कोई नहीं जानता था, अननोइंगली, बिना किसी नॉलेज के, एंड शाइन अपॉन देम, और वो शाइन कहीं ना कहीं उस उन लोगों पर भी वो अट्रैक्ट करती थी वो दैट थिंग। एंड एज विद अ माइल्ड इवनिंग, जो माइल्ड सी इवनिंग होती है, जो इवनिंग पे ऑरेंज सी पिंकिश सी लाइट हो जाती है, जस्ट लाइक दैट इवनिंग वो लोगों को बहुत अट्रैक्ट करती थी। ऐसा नहीं है उसके अंदर कोई लाइट ग्लो करने लग जाती थी, वो लाइट उनको अट्रैक्ट करती थी, ऐसा नहीं है। दिस वॉज बिकॉज ऑफ द डीपनेस ऑफ हिज थॉट, कि कितनी डेप्थ थी उसके थॉट्स में। वाइल अर्नेस्ट हैड बीन ग्रोइंग ओल्ड, अर्नेस्ट इतना बूढ़ा हो रहा था, गॉड हैड ग्रांटेड अ न्यू पॉइंट टू दिस अर्थ, इस अर्थ को एक नया पॉइंट दिया था। He too was native of this valley. वो भी यहीं का रहने वाला था, यहीं born हुआ था, but had spent greater part of his life in distant city, कहीं दूर दूर की दूर किसी places पर, cities में उसने अपनी life का major part spend किया था, most of the part he spent there. Pouring out, spreading out his sweet music, अपनी poetry का जो music था, rhythm था, वो हर जगह उसने everywhere हर जगह spread किया था। Neither was the great stone face forgotten. लेकिन उस ऐसा नहीं है कि इन सब में जो great stone face तो उसको सब भूल गए थे। For the poet had celebrated it in a poem. एक poem में उसको celebrate किया था, उसके बारे में discuss किया था। The song of the poet found their way to the earnest. Means वो कहीं ना कहीं popularity की वजह से earnest तक भी पहुंच गए थे। Way to earnest. He read them after his customary toil. Customary means उसके जो usual toil था, hard work था, उसके बाद उनको poetry को read करता था. And seated on a bench, एक bench पे बैठे हुए, before his cottage, अपने cottage के बाहर. Sorry. Cottage door. As he read, जैसे कि वो read करता था, he lifted his eyes to the mountain. Mountain की तरफ भी eyes उठाकर देखता था. उसकी thoughts, उस thoughts of the poetry में जो thoughts describe किए गए थे, और जो thoughts उसको उस mountains को देखकर, उस great stone face को देखकर मिलते थे, उनको आपस में similar करने की, कहीं ना कहीं similarity find out करने की कोशिश करता था. ओ ग्रेट स्टोन फेस, अब वो ग्रेट स्टोन फेस को कहता है, ही सेड इज नॉट दिस मैन वर्दी टू बी योर लाइकनेस, कि तुम्हारी सिमिलैरिटी के लायक नहीं है ये जो मैन है जिसने ये पोएट्री लिखी है, वो इस लायक नहीं है कि वो तुम्हारे साथ सिमिलर हो सके। द फेस सीम टू स्माइल, ऐसा लगता था फेस ने जैसे स्माइल किया है, बट डिड नॉट आंसर, लेकिन आंसर नहीं दिया उसने। Now it happened, ऐसा हुआ, that the poet, वो जो poet था, though he lived so far away, इतनी दूर रहता था वो, had only heard of Ernest, उसने ना केवल Ernest के बारे में सुना था, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं very famous, he was also very famous due to his wisdom, but he had thought much about his character, उसके character के बारे में भी काफी कुछ सोचा था। And wished to meet this man, इस आदमी से वो भी मिलना चाहता था। कौन था ये this man? Ernest himself, उससे मिलना चाहता था, whose wisdom walked hand in hand with the noble simplicity of his life, उसकी life की simplicity के साथ साथ उसकी जो wisdom थी, intelligence थी, वो भी इतनी दूर दूर तक फैली हुई थी, इतनी famous थी। One summer day, therefore, he arrived at Ernest's door, एक Ernest, जो Ernest था, उसके door पर पहुंचा, उसके घर पर पहुंचा। Where he found the good old man, वो अच्छा old इंसान कौन था ये? Ernest को उसने पाया, holding a book in his hand, उसने अपने हाथ में एक book पकड़ी हुई थी, which he read, जो कि वो पढ़ता था, and then with a finger between the leaves, between the pages of that book, उसके बीच में finger रखे हुए,
लुक्ड लविंगली एट द ग्रेट स्टोन फेस, उसी ग्रेट स्टोन लविंगली उस ग्रेट स्टोन फेस की तरफ देख रहा था। गुड इवनिंग सेड द पॉइंट, पॉइंट ने गुड इवनिंग बोला, कैन यू गिव अ ट्रैवलर अ नाइट शेल्टर, एक रात के लिए आसरा देख सकते हैं का क्या आप। ग्लैडली happily he said and then he added, तो वो add करता है smiling, जो कि उसकी आदत थी smile करते हुए, वो बोलता है I think I never saw the great stone face look so hospitable at a stranger, इतने ज़्यादा hospitable, इतना kind एक stranger की तरफ देखा हो, कभी मैंने नहीं देखा कि great stone face ने इतना kindly एक stranger को देखा है। The poet sat down beside him, poet जो था उसके साथ ही बैठ गया। And he and Ernest, means the poet and the Ernest, talked together, एक साथ बातें कर रहे थे। Never before had the poet talked with a man like Ernest, उसने भी Ernest जैसे आदमी से कभी बात नहीं की थी। So wise, इतना समझदार था, in gentle था, kind था, ऐसे person से बात नहीं की थी जैसे कि Ernest। Ernest on the other hand was moved by the living image flung out of the poet's mind, जो एक living image बन रही थी उसके mind की वजह से, उसकी thoughts की वजह से, उससे वो भी move हो गया था। वो he was also filled with so many thoughts, feelings. As Ernest listened to the poet, जैसे वो poet को सुन रहा था, he imagined, उसने imagine किया, the great stone face was bending forward to listen to, कहीं ना कहीं आगे झुक रहा था वो उनको सुनने के लिए। He gazed into the poet's eyes. Poet की eyes की तरफ उसने देखा, उसने stare किया. Who are you, my gifted guest? मेरी gifted guest, आप कौन हैं? He asked. The poet laid his finger on the book. Book पर अपनी finger रखी that Ernest had been reading. जो Ernest read कर रहा था. You have read these poems. तुमने ये poems read की है. You know me then. तब मुझे तुम जानते हो, फॉर आई रोट देम, क्योंकि मैंने ही यही सब बुक्स लिखी हैं, ये पोम्स मैंने लिखी हैं। अगेन एंड अगेन अर्नेस्ट एग्जामिन द पोएट्स फीचर्स, पोएट की फीचर्स जो क्वालिटीज थी उसको एग्जामिन कर रहा था। ही टर्न टुवर्ड्स द ग्रेट स्टोन फेस, ग्रेट स्टोन फेस की तरफ मुड़ा, देन बैक, और फिर दोबारा पीछे मुड़कर देखा, वो दोनों में सिमिलैरिटी फाइंड आउट कर रहा था। ही शुक हिज हेड, अपना सिर हिला दिया, साइड साइड मीन्स ही टुक अ डीप ब्रीथ इन डिसअपॉइंटमेंट। Why are you sad? तुम उदास क्यों हो? Inquired the poet. Poet asked from him. Because he replied Ernest. Ernest ने आंसर दिया. At all thought, all through life, means सारी जिंदगी, I have awaited, means I was waiting, मैं वेट करता रहा, the fulfillment of the prophecy, जो वो future statement है, prophecy है, prediction है, वो सब fulfill हो जाए, complete हो जाए। When I read these poems, जब मैंने ये poems को read किया तुम्हारी, I hope that it might fulfill in you, तुम्हें वो fulfill हो जाएगी। You hoped, answered the poet, faintly smiling, धुंधली सी smile देते हुए बोलता है, तुमने सोचा, तुमने ऐसी आशा की, to find in me the likeness, मेरे अंदर वो similarity find out करने की, to the great stone face के साथ, I'm not worthy to be this likeness. मैं इस likeness के लायक नहीं हूँ, इस similarity के लायक नहीं हूँ। अब वो क्यों लायक नहीं है? Why did not find himself like similar to the great stone face? Let us discuss. And why not? क्यों नहीं? Asked Ernest. Ernest ने भी यही पूछा कि क्यों नहीं? He pointed to the book. Book की तरफ point out करते हुए कहा उसने. Are not those thoughts worthy? क्या ये thoughts worthy नहीं है, इस लायक नहीं है? You can hear them, the distant voice of a heavenly song. एक ऐसे कभी आप सोचते हैं कि आप ना कुछ song सुन रहे हैं जो कि इतनी distance, इतनी दूर की आवाज आ रही है, heavenly song है, उसको imagine कर सकते हैं। But my life, मेरी life जो है, तुम इस मतलब मेरी poetry को imagine कर सकते हो, समझ सकते हो, but मेरी जो life है, Dear Ernest has not corresponded. Correspondence means agree with. Sorry. My life did not agree with. Just a moment. My life did not correspond with, means agree with my thoughts. मेरे thoughts से नहीं मिलती है. It did not agree with my thoughts. मेरे थॉट्स से मिलती नहीं है, जो मैंने लिखा है ऐसा नहीं है कि वो मेरे ही थॉट्स है,
ऐसा नहीं है कि मेरी जो थॉट्स हैं और मेरा वे ऑफ लिविंग है, इट डजंट मैच, वो मैच नहीं कर सकता, मैच नहीं करता। आई हैव हैड ग्रैंड ड्रीम्स, बिग ड्रीम्स, बड़े बड़े सपने हैं, बट दे हैव बीन ओनली ड्रीम्स, वो सिर्फ सपने हैं। समटाइम्स आई लैक फेथ इन माई ओन थॉट्स, मुझे अपने विचारों पर खुद भी विश्वास नहीं होता, आई लैक द फेथ, विश्वास नहीं होता। वाई, क्यों? देन प्योर सीकर ऑफ द गुड एंड ट्रू, मतलब ये जो प्योर सीकर है, आप इतना प्योर पर्सन को जो फाइंड आउट कर रहे हैं, शुड यू होप टू फाइंड इन मी, तुम मुझ में ही ढूंढने की कोशिश कर रहे हो, तुम विश करते हो कि मुझ में मिलेगा। इन द फेस ऑफ द माउंटेन, की माउंटेन वाला फेस जो है मुझ में ही मिलेगा। द पॉइट स्पोक सैडली, उदासी से वो बोलता है, एंड हिज आईज वर वेट विद टीयर्स, उसकी आंखें भी जो थी वो गीली हो जाती है टीयर्स से। And so too were those of Ernest. Ernest की आंखें भी भर जाती हैं with tears. As the hour of sunset, sunset के time में, as had long been his custom, custom means his habit, उसकी जो आदत थी, Ernest was to speak to the group of neighbors. Neighbors के, neighbor के जो लोग हैं उनके group से बातें करता था in the open air, open air में. Together he and the poet went to the meeting place. दोनों मिलकर एक साथ गए वो मीटिंग प्लेस पर, आर्म्स इन आर्म्स, एक बाजू के एक दूसरे की आर्म्स में आर्म्स डाले हुए। फ्रॉम देयर कुड बी सीन द ग्रेट स्टोन फेस, ग्रेट स्टोन फेस को देखा जा सकता था, यू कुड सी द ग्रेट स्टोन फेस फ्रॉम देयर। अर्नेस्ट थ्रू अ लुक ऑफ फैमिलियर काइंडनेस, वैसी ही काइंडनेस उसने शो की अराउंड अपॉन हिज ऑडियंस, अपनी ऑडियंस पर वही उसने वैसी ही काइंडनेस शो की। ही बिगिन टू स्पीक, बोलना शुरू किया टू द पीपल, लोगों के साथ, व्हाट वाज इन हिज हर्ट एंड माइंड, जो भी उसके हर्ट में था, उसके माइंड में था, ही स्टार्टेड शेयरिंग हिज थॉट्स, हिज वर्ड हैड पावर, उसके वर्ड्स जो थे पावरफुल थे। भाई हम कुछ लोग होते हैं कि वो बोलते कुछ हैं लेकिन उनका लाइफस्टाइल कुछ और होता है, प्रीचर्स ही देख लो कि वो हमें कहते तो हैं ये करना चाहिए लेकिन अपने लाइफ में ही नहीं इम्प्लीमेंट करते तो वो इतने पावरफुल नहीं लगते, लेकिन वो अपनी लाइफ में भी इम्प्लीमेंट करता था तो उसके थॉट्स जो थे बड़े पावरफुल लगते थे। बिकॉज दे एग्री विद हिज थॉट्स, क्योंकि उसके थॉट्स उसके लाइफस्टाइल से एग्री करते थे। एंड हिज थॉट्स हैड रियलिटी एंड डेप्थ, उसमें रियलिटी भी थी, डेप्थ भी थी, गहराई भी थी। बिकॉज दे हार्मोनाइज विद, हार्मोनाइज मीन एग्री विद द लाइफ, एग्री विद द लाइफ ऑफ द, वी कैन से एग्री विद द लाइफ स्टाइल ऑफ अर्नेस्ट, अर्नेस्ट की लाइफ स्टाइल से एग्री करते थे, हार्मोनाइज करते थे। विच हैड ऑलवेज लिव्ड, इट वॉज नॉट मेयर ब्रीथ That preacher uttered, ये सिर्फ ब्रीथ ही नहीं थी, एक सांस ही नहीं थी preacher जो utter करते हैं, बोलते हैं। And they were the words of life, वो जो बोलता था, जो express करता था, share करता था, they were the words of his life, अपने life के experience को share करता था। A life of good deeds, अच्छे deeds means action, उसके अच्छे actions की जो life थी, काम की जो life थी वो share करता था। Selfless love, ऐसा लव जिसमें कोई सेल्फिशनेस नहीं थी, सेल्फिश नहीं था, सेल्फलेस लव था, वाज मेल्टिंग इनटू देम, मेल्टिंग इनटू मींस मिक्सिंग इनटू देम, उसमें मिक्स हो रहा था। द पोएट एज ही लिसनड, जैसे कि वो सुन रहा था, फेल्ट दैट द लाइफ एंड कैरेक्टर ऑफ अर्नेस्ट वाज अ नोबलर स्ट्रेन ऑफ पोएट्री, उसकी पोएट्री से भी ज्यादा, जितनी इफेक्टिव, जितनी काइंडनेस उसकी पोएट्री में था उससे भी कहीं ज्यादा था। Then he had ever written, उसने कभी भी नहीं लिखा था ऐसा, उससे कहीं ज्यादा nobler उसके thoughts थे Ernest के। His eyes filled with tears, उसकी आंखें जो थी आंसुओं से भर गई। And he said to himself, उसने खुद से कहा, said to himself that never was the was there so worthy, कभी भी इतना worthy जो है person नहीं आया, a sage साधु, wise man, as that mild, mild means ordinary, sweet, thoughtful face, sweet और thoughtful face था, with the glory of white hair, जिसमें white hair की glory थी, इतनी beauty थी, diffused about it, जो कि spread थी उसके चारों ओर, spread हुई पड़ी थी, उस beauty के साथ ऐसा कोई भी कभी नहीं आया।
एट अ डिस्टेंस, थोड़ी दूरी पर, बट क्लियरली टू बी सीन, बिल्कुल साफ साफ देखा जा सकता था, हाई अप इन द गोल्डन लाइट ऑफ द सेटिंग सन, सन जो सेट हो रहा था उसकी लाइट में देखा जा सकता था, अपियर द ग्रेट स्टोन फेस, ग्रेट स्टोन फेस को देखा जा सकता था, विद व्हाइट मिस्ट, जिसके ऊपर अराउंड इट, उसके चारों ओर व्हाइट मिस्ट थी, धुंध थी, लाइक ही लाइक द व्हाइट हेयर्स अराउंड द ब्रो ब्रो ऑफ अर्नेस्ट, अर्नेस्ट की ब्रो जो आईब्रोज थी उस पर जो जो व्हाइट हेयर थे उसी तरह से वहां पर धुंध फैली हुई थी अराउंड द ग्रेट स्टोन फेस. एट दैट मोमेंट अर्नेस्ट फेस लुक ऑन एन एक्सप्रेशन, एक एक्सप्रेशन सा उसने से देखा, सो ग्रैंड, इतना बड़ा था, द पोएट वॉज मूव, वो मूव हो गया, फिल्ड विद सो मच इमोशन टू थ्रो हिज आर्म्स, कि उसने अपनी आर्म्स ऊपर उठाई, आर्म्स अप एंड शाउट, और उसने चिल्लाना शुरू कर दिया, बीहोल्ड बीहोल्ड, स्टॉप हेयर स्टॉप हेयर, अर्नेस्ट इज हिमसेल्फ द लाइकनेस ऑफ द ग्रेट स्टोन फेस, अर्नेस्ट ही वो लाइकनेस है, वो सिमिलैरिटी है, हु हैज द सिमिलैरिटी विद दैट लाइक दैट ग्रेट स्टोन फेस. Then all the people looked, सभी लोगों ने देखा, they all the people looked and saw that what the poet said, जो भी poet ने कहा was true, वो सच था, the prophecy was fulfilled, वो जो future statement थी, prediction थी, वो fulfill हो गई थी. But Ernest having finished what he had to say, जो भी उसने कहना था वो finish करने के बाद उसने took the poet's arm and walked slowly homeward, घर की तरफ आराम आराम से चलने लगा. Still hoping, अभी भी hope कर रहा था, वो wish कर रहा था that someone wiser, कि some wiser, उससे भी ज़्यादा समझदार and better than himself would by and by appear, कि वो कभी ना कभी आएगा, bearing a resemblance to the great stone face, जो कि resemble करेगा, similar होगा the great stone face के साथ. This shows the even more quality of earnest character. कि अगर हमें कोई इस तरह से कह दे कि हाँ तुम ही वो person हो, तो हम लोग readily मान लेते हैं कि हाँ we are the great person. लेकिन वो इतना नहीं था, वो he didn't think that he was that person who has the similarity. अभी भी वो किसी ना किसी सर्च में था, दैट दैट पर्सन हु वाज हु वुड बी वाइजर देन हिम और हु वुड हैव द रिजेम्बलेंस विद द ग्रेट स्टोन फेस वुड डेफिनेटली कम. दिस शोज हाउ ग्रेट अर्नेस्ट वाज. आई होप द चैप्टर इज क्लियरली अंडरस्टूड टू एवरीवन.